हेलो फ्रेंड्स, मेरा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाली हूँ सूखी खांसी को जड़ से ख़त्म करने के कुछ आसान घरेलू उपाय के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि सूखी खांसी को ठीक करने के कुछ ऐसा आसान रामबाण घरेलू उपाय जिसका आप सेवन करके आसानी से सूखा खांसी से यानी कि सूखी खांसी से छुटकारा हमेशा के लिए पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले यदि आपने मेरे चैनल को नहीं किए हैं सब्सक्राइब, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो लाऊंगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए वीडियो स्टार्ट करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है सूखी खांसी को ठीक करने के कुछ रामबाण घरेलू उपाय। जी हाँ दोस्तों, कुछ ऐसा घरेलू उपाय बताऊंगे जिसका आप सेवन करके आसानी से सूखी खांसी को आप हमेशा यानी कि जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, सूखा खांसी को ठीक करने के लिए आपको लेना है शहद। जी हाँ दोस्तों, आपको आसानी से मार्केट में शहद मिल जाएगी। तो आपको लाना है शहद और उस शहद को आपको सुबह 1 चम्मच की मात्रा में खाना है, क्योंकि शहद खाने में काफ़ी अच्छा होता है। तो इसे आप आसानी से खा सकते हैं और सूखी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको सुबह खाना है 1 चम्मच शहद और रात को सोने से पहले आप 1 चम्मच शहद लें। फ्रेंड्स, यदि आप इसका रेगुलर 2 से 3 दिन तक ऐसा करते हैं तो सूखी खांसी से आप आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस आसान घरेलू उपाय को आप आसानी से आजमाकर इसका सेवन करके सूखी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। फ्रेंड्स, दूसरा उपाय है, आपको लेना है तुलसी का पत्ता। जी हाँ दोस्तों, आपको लेना है थोड़ी मात्रा में तुलसी का पत्ता। उसको आप अच्छी तरह से धो लें और आपको लेना है 1 गिलास पानी। पानी जब गर्म हो जाएगा तो उसमें आप तुलसी के पत्तों को डाल दें। तब तक उबालना है तुलसी के पत्तों को जब तक कि पानी आधा कप ना हो जाए। जी हाँ दोस्तों, जब पानी आधा कप हो जाएगा तो उसमें आप थोड़ी सी काली मिर्च और नमक को मिला लें। यदि आप अदरक खाना चाहते हैं तो अदरक को भी कुचल कर डाल दें और उसको अच्छी तरह से गर्म करके जब आधा गिलास पानी हो जाएगा तो उसको आप सुबह और शाम पी सकते हैं। फ्रेंड्स, सुबह भी ले सकते हैं इसको और शाम को भी ले सकते हैं। यदि आप 2 से 3 दिन तक ऐसा करते हैं तो सूखी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सूखी खांसी को ठीक करने का यह उपाय बहुत ही अच्छा और रामबाण घरेलू उपाय है। इससे आप आसानी से करके सूखी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही फायदा होगा। फ्रेंड्स, अगला उपाय है हल्दी। हल्दी हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है और हमारे स्किन के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। इसलिए आप हल्दी का भी 1 गिलास गर्म पानी लेना है और उसमें हल्दी को अच्छी तरह से मिला लें और इसका सेवन करें। ऐसा करने से भी सूखा खांसी में बहुत राहत मिलता है, बहुत जल्दी सूखा खांसी ठीक होने लगता है। तो फ्रेंड्स, इससे भी आप आसानी से करके सूखा खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। फ्रेंड्स, आप अदरक का जूस भी ले सकते हैं। सुबह शाम या दोपहर 3 टाइम भी एक चम्मच अदरक का जूस यदि आप लेना चाहते हैं तो अदरक का जूस लेते हैं तो इससे भी सूखा खांसी में बहुत राहत मिलता है, यानी कि बहुत जल्दी सूखा खांसी ठीक हो जाता है। तो आप अदरक का जूस पीकर भी आसानी से सूखा खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। इससे बहुत ही फायदा होता है और आसानी से सूखा खांसी ठीक भी हो जाता है। फ्रेंड्स, देसी घी हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है और हमारे माइंड के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। फ्रेंड्स, सूखा खांसी को ठीक करने में देसी घी भी काफ़ी अच्छा होता है। तो आपको लेना है 1 से 2 चम्मच देसी घी। जी हाँ दोस्तों, आपको लेना क्या है, 1 से 2 चम्मच देसी घी और आप देसी घी को गर्म कर लें और उसमें आपको थोड़ी सी सेंधा नमक डालना है। यदि आप ऐसे पीना चाहते हैं तो पी सकते हैं, नहीं तो आप थोड़ी सी सेंधा नमक डाल लें और इसका आप आसानी से इसको पीकर खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। जितना भी बलगम होगा अंदर से पूरा खांसी सब, आपको सूखा खांसी है तो ऐसा तो नहीं निकलता होगा, इसलिए आप यदि आप घी का सेवन करते हैं तो सब बाहर निकाल देगा और आपको सूखा खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। घी खांसी के लिए काफ़ी अच्छा होता है, तो इसे आप आसानी से सेवन करके सूखा खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो लाऊंगी वो आपको सबसे मिलेगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मिलती हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो में।
तब तक के लिए थैंक यू सो मच, बाय बाय, टेक केयर।